मैं खेती करने जा रहा था भाई अपने खेत में, लेकिन मैंने रास्ते में देखा कि एक BMW वाले ने एक ऑटो रिक्शा वाले को टक्कर मार के भाई कीचड़ में गिरा दिया। तो मैं अपना ट्रैक्टर लेकर अंदर घुस जाता हूँ उसकी हेल्प करने के लिए, लेकिन भाई मेरा ट्रैक्टर फंसने ही वाला था, इसलिए मैं ट्रैक्टर को निकाल लेता हूँ। लेकिन ये मत सोचो कि मैं हार मान गया। फिर मैं दूसरी तरफ से आता हूँ तो वहां पर भी भाई मेरा ट्रैक्टर ना फंसने ही वाला था, इसलिए मैं निकाल लेता हूँ और उसे जो है मैं पीछे की साइड लेकर आता हूँ। अरे भाई किलचोर जोर लगा के हैसा। अब बहुत घंटों की मेहनत के बाद मैं ऑटो रिक्शा को तो बाहर निकाल देता हूँ, लेकिन भाई अब जो है सबक सिखाने की बारी थी BMW वाले को, जो कि भाग गया था भाई टक्कर मार के। तो मैं अपने ट्रैक्टर के पीछे इसका टोचन करता हूँ और इसे जो है कीचड़ में घुसा देता हूँ। बताओ कि मैंने ठीक किया है गलत? ठीक किया भाई किलचोर, लो इसी बात पर एक लाइक ले लो।